हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे अस्ताकाइन DX सिरप के बारे में। यह एक शुगर फ्री सिरप है जिसका इस्तेमाल मुख्यतः सूखी खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह सिरप सूखी खांसी के साथ साथ बंद नाक, एलर्जी, आँख से पानी आना जैसी समस्या को भी ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। डोजेस की अगर बात की जाए तो यह एडल्ट में 10 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जाता है। बच्चों की अगर बात की जाए तो बच्चों में 2.5 से 5 ml तक सुबह शाम दिया जाता है, जो बच्चों की उम्र पर निर्भर करता है। इसकी MRP की अगर बात की जाए तो यह 102 रुपये में 100 ml की बोतल आपको मिल जाती है।